हेलो दोस्तों, ये 24 इंच सीलिंग फैन है दोस्तों। अगर आपका भी पंखा गूं की आवाज़ दे रहे हैं दोस्तों, तो ये तीन ही कंडीशन में आवाज़ देते हैं। जब आपका वायरिंग जाम हो जाता है तब, या आपका कंडेंसर ये जो होते हैं ये बैठ जाने के कारण से गूं की आवाज़ आते हैं। अन्यथा जो कोयल जो होते हैं, कोयल का स्टार्टिंग पॉइंट जलने के बाद जो है दोस्तों गूं का आवाज़ देता है। तो पहले हम इसका चेक कर लेते हैं। देख सकते हैं ये बिल्कुल फ्री है। अब बात आती है अपना कंडेंसर की। कंडेंसर को पहले हम चेंज करके देख लेंगे। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे हम ले लिए हैं 315 MFD का कंडेंसर ले लिए हैं। तो इसको अब हमको चेंज करना है। चेंज करने के लिए दोस्तों आपको सबसे पहले एक बात का ध्यान रखना होता है कि आप खोलते समय, कंडेंसर को खोलते समय आपको हमेशा याद रखना है कि किस वायर से हमने कंडेंसर की वायर को जो है निकाले हैं, रिमूव किए हैं। तो आप उस चीज़ को हमेशा ख्याल रखें और ध्यान रखें दोस्तों। नहीं तो दोस्तों होगा क्या कि आप बाद में खोल लीजिएगा और खोलने के बाद भूल जाइएगा कि किस में हम था मेरा वायर। तो मान के चलिए मेरा था, ये देखिए कंडेंसर का वायर है। तो हम इसको पहले हम टेप को हटा लेते हैं और उसके बाद डायरेक्ट एक पॉइंट को यहाँ से हटा लेते हैं। इसका एक पॉइंट हटा दिए, उसके बाद ये देखिए मेरा एक था। तो चलिए हम यहाँ पे इसको जोड़ लेते हैं और यहाँ पे हम जोड़ लेते हैं। उसके बाद जो आता है मेरा दूसरा वाला, ये देखिए ये दूसरा वाला है। इसको हम इस तरह से पहले टेप हटा लेंगे। उसके बाद ये देखिए इसको भी हटा लिया। इसको हटाने के बाद दोस्तों अब हमको जो है अच्छा से वायर को छील लेना। चलिए वायर को हम यहाँ पे छील लेते हैं। यहाँ पे छील लिया वायर को और हम जो है यहाँ पे इसको डाल देते हैं। डाल देने के बाद अब इस कंडेंसर को यहाँ से हम हटा लेते हैं और उसके बाद यहाँ से देखिए यहाँ पे लगा रहता है। यहाँ पे अगला वायर जाएगा अपना, इस कंडेंसर का जो वायर इधर जाएगा। देखिए हो गया। अब इस पर हमको कर लेना है टैपिंग। तो चलिए हम इस पर टैपिंग कर लेते हैं। यहाँ पे हम कर लेते हैं टैपिंग। इसको कर लिया टैपिंग। उसके बाद इसको भी हम कर लेंगे टैपिंग। ये देखिए ये वाला वायर है। एक बार इसमें जो हम आप करंट देकर देख लेते हैं कि ये पंखा घूम भी रहा है या कि गूं का आवाज़ गया या नहीं। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला है, ये वाला अपना जो है लाइट वाला है। तो थोड़ा और कर देते हैं। तो यहाँ पर हम चेक वायर ले रहे हैं दोस्तों। देख सकते हैं ये मेरा चेक वायर है और इस चेक वायर को हम डालते हैं अपना लाइन में इन करते हैं। लाइन में इन करने के बाद देखिए दोस्तों पंखा चलने लगा। देख लिए दोस्तों, बस जो आते हैं गूं की आवाज़ तीन ही कारण से आते हैं बस। पहला, जब आपका जो वायरिंग जाम हो जाता है उसके कारण से आ सकता है। अन्यथा आपका जब कंडेंसर बैठ जाते हैं उसके बाद आता है। या तो कोयल का पॉइंट होता है स्टार्टिंग, वो वाला होते हैं, उसके बाद ये होते हैं। अधिकतर जो दोस्तों ये कंडीशन आते हैं दोस्तों, अधिकतर कैपेसिटर के कारण से आते हैं, कंडेंसर की वजह से आते हैं। तो मेरी वीडियो जब आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर भी कर दीजिए दोस्तों। मिलेंगे अब अगले वीडियो में। धन्यवाद।